السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الاولين والاخرين نبينا الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فقال رسول الله فقال الله تعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال الله تعالى في مقام آخر: مرج البحرين يلتقيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حسين مني وأنا من الحسين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: علی ایمان میں منست و منم غلام علی. سبحان اللہ. علی ایمان میں منست و منم غلام علی، ہزار جانے گرامی فدائے بنام علی. دی آشنا تو کرتے ہیں مدحت حسین. سبحان اللہ. دی آشنا تو کرتے ہیں مدحت حسین کی، محلوب دین نہ سمجھے گا عظمت حسین. شان حسین کوئی ہٹائے گا کس طرح، اے آج بھی دلوں پر حکومت حسین. حضرین محترم، ابھی جن آیتوں کا میں نے شرح تلاوت حاصل کیا ہے، بے شک یہ آیت سورہ الرحمن کی ہے. قرآن شریف کی کچھ آیات ایسی ہے جو جواب پوچھتی ہے پڑھنے والے سے، جیسے قرآن شریف کی آیت ہے: فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. بس تم اپنے رب کی کون سی چیزوں کو جھٹلاؤ گے؟ آسان سمجھنے کے لیے یہ سوال ہے، لیکن اس کا جواب بھی ہے. عربی کا جواب لمبا چوڑا ہو جائے گا ہمارے لیے. اس کا جواب یہ ہے کہ بے شک ہم اپنے پروردگار کی کوئی چیز کا انکار نہیں کرتے ہیں. ایسی اور بھی آیات ہیں. اب یہاں پر اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں: مرج البحرین یلتقیان. اس نے دو بحر کو بہایا جو جا کے آپس میں ایک جا ہوئے. یہی بات کا تذکرہ اللہ جل شانہ اور ایک جگہ فرما دیں: وَالَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ. وہی ذات ہے اللہ کی جس نے دو نہروں کو بہایا. اب یہاں پر یہ دو نہروں کی تفسیر آئی ہے. ایک ہے بحر، دو بحر، دو بحر میں ایک بحر ہے ذات مولا علی کرم اللہ وجہ، جو ولایت کی بحر ہے، اور دوسری بحر جو ہے وہ ذات فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہے، جو پاکی اور طہارت کا منبع ہے. یہ دو بحروں کو جب اللہ تعالیٰ نے بہایا تو ایک جا ہوئے. اب یہ کہنے کے بعد اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں کہ تم کون سی چیز کو اللہ کی جھٹلاؤ، یعنی تم کون سی اللہ کی نعمت کا شکر ادا نہیں کرو گے. یعنی اللہ کا شکر ہے، اللہ نے جو نہر جو بحر بہایا جو جا کر ملے، اس بات پر ہم لوگوں کو اللہ کی نعمت کا اقرار کرنا ہے،
या अल्लाह तूने जो नेमत दी है उसका हमें खराब कर दे। तो वो दो नेमतें क्या हैं, एक है विलायत अली करमल्लाहु वजहु और एक है फातिमतु ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पाकी और तहारत। जब ये दो बहर बहे और जब ये जाकर मिले, इसका जिक्र आगे की आयत में आता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं बैनहुमा बरज़खुल ला यबगिया, यानी उन दो ज़ात के बीच में एक ऐसा पर्दा था, यानी एक ऐसा पर्दा था वो एक दूसरे से आगे नहीं हो सकते थे। अब ये थोड़ा सा ज़ाहिर की तरफ आ जाइए, वो जो दो बहर हैं, बहरैन जो हैं, उनका पानी एकदम सीधा है और जब आप देखेंगे उसको तो इधर के पानी में और इधर के पानी में फ़र्क साफ ज़ाहिर होता, पानी एक दूसरे में मिलता, मगर मिल के इसका ये जो ब्लू कलर का पानी है ये पानी इस पर गालिब नहीं आता, ये पानी मिलता फिर निकल जाता, मिलता फिर निकल जाता। इधर का जो सफ़ेद पानी या काला पानी है ये पानी भी ब्लू जो पानी है उससे मिलता छूटता, लेकिन इधर का पानी इधर आगे मिक्सअप नहीं होता, इधर का पानी इधर आगे मिक्सअप नहीं होता। फिर अल्लाह ताला पूछ रहे हैं, तो पता ये चला कि ये जो दो बहर हैं, जब अल्लाह ने ये दो बहर को बहाया, विलायत अली को और इस्मत इफ़त तहरत फातिमतु ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को, तो जब ये दो बहर चले और जब आपस में मिले तो उनका मिलना ऐसा था कि उनके दरमियान में एक पर्दा हायल था जो एक दूसरे पर गलबा होने नहीं देता, यानी इनकी पाक दामनी इनकी इफ़त अपने मुकाम पर है और विलायत अली अपने मुकाम पर। फिर अल्लाह पूछते हैं रबी अली आला रब्बिकुमा तुकद्दिबान, अब कौन सी चीज़ रह गई है जो तुम अल्लाह की नेमत का इनकार करो, समझ में आया, अब कौन सी नेमत रह गई कि तुम अल्लाह की नेमत का इनकार करोगे। तो बेशक हम कहते हैं अल्लाह हम तेरी किसी नेमत का इनकार नहीं करते हैं, हमें खराब करते हैं। जब ये आयात पढ़ो तो नफिल नमाज अगर है तो आहिस्ता से इसका जवाब देना है, और जब क़िरात कुरान करते हैं, तिलावत कुरान मजीद करते हैं, तो रुक कर इन आयतों का जवाब देना है। जैसा अलैहिस्सलाहु बिअहकमिल हाकिमीन, ये जो आयत है, जब ये आयत जब ये सूरत हुज़ूर पढ़ते हैं तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आहिस्ता से भला कहते, ये आयत कुछ आयतें हैं कुरान शरीफ में, इनका जवाब देना हमारे लिए ज़रूरी है, ये इक़रार ईमान की दलील है। अब फिर इसके बाद अल्लाह जल्ला शानहु फरमाते हैं यखरुजु मिन्हुमा लुक वल मरजान, ये दोनों जब आपस में मिले तो इनसे जो निकले वो एक लूलू था और दूसरा जो था वो मरजान था। अब हाजिरीन ने मोहतरम इसकी तफसीर ये आई है, जब बारिश होती है तो सीपी बारिश के असर से बारिश की वजह से अपना मुंह सीपी खोलती है, जब उस सीपी में बारिश के पानी का ख़तरा गिरता है तो उसमें मोती बनते हैं। कभी लूलू बनता है कभी मरजान बनता है। हाजिरीन मोहतरम इसकी जो तफसीर जो तावील ली गई है, ये जो दो बहर थे ये मौला अली और बीबी फातिमतु ज़हरा रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की तफसीर थी, और इन दोनों से जो निकले वो एक लूलू था और एक मरजान था, इसकी तफसीर बताई गई है। लूलू जो होता है वो सब्ज़ रंग का होता है और जो मरजान होता है वो लूलू जो होता है वो सुर्ख रंग का होता है, लाल रंग का होता है लूलू, और मरजान जो है सब्ज रंग का होता है। तो इससे जो तावील जो तफसीर इसकी बताई गई है, लूलू जो है वो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है और मरजान जो है हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इसलिए कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दिया गया था और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जब शहादत हुई तो आपका खून बहा। जब हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो
मौला अली करमल्लाहु वजहहू ने हज़रत इमाम हसन का नाम हमज़ा रखा था, अपने चचा के नाम का हमज़ा रखा था हज़रत इमाम हसन का नाम। और जब इमाम हुसैन की विलादत हुई तो हज़रत अली करमल्लाहु वजहहू ने इमाम हुसैन का नाम जाफ़र रखा था, जो आपके भाई थे हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहहू। जब ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली से फरमाया, ऐ अली, अल्लाह ने मुझे हुक्म किया है कि मैं इन शहज़ादों का नाम बदलूँ। मौला अली का अर्ज़ करने लगे, या रसूल अल्लाह, ये आप ही के शहज़ादे, आप जैसा चाहें इनका नाम रखिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हमज़ा का नाम बदल कर हसन रखता हूँ और जाफ़र का नाम बदल कर हुसैन रखता हूँ। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हुक्म मुझे अल्लाह जल्ला शानहू ने दिया है, और ये जो नाम है, ये जो हसन और हुसैन नाम है, ये ज़मीन के नाम नहीं, ये आसमानों में के नाम है। अब अगर आसमानों में के नाम है, आसमानों में जो मलाइक, जो अल्लाह की मखलूक है, उनमें मलाइका भी है, हूर भी है, रिलमान भी है, तो क्या ये नाम उनके नामों में से हैं? नहीं, उनके नामों में से ही नहीं है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये नाम ऐसे नाम है कि अल्लाह जल्ला शानहू ने ये नामों को अपने पास पर्दे में छुपाए रखा था। और एक रिवायत में ये भी है कि हुज़ूर ने फरमाया कि आज तक किसी के नाम हसन और हुसैन नहीं हुए, ये वो नाम है, ये नामों की बरकत है। अब सवाल ये होता है, जब नाम भी जन्नत से आए, जब नाम भी जन्नत से आए और हुज़ूर ने फरमा दिया कि ये सैयदा शबाब अहलिल जन्नत है, हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार। एक बूढ़िया अर्ज़ करने लगी जब ये सुनी, तो या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर हम बूढ़ों का कौन है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको तसल्ली देते हुए फरमाया कि जब जन्नत में जाएंगे तो सब जवान ही जाएंगे, अल्लाह ताला सबको जवानी अता करेगा और सब जवान जाएंगे। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अपनी साहिबजादी के लिए कि आए फातिमा, तुम जन्नत की औरतों की सरदार हो। हाज़रीन मोहतरम, ये मुकाम है हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, जिनकी अजमत को आफ्ताब खिताबत ने अपनी अकीदत में यूँ कहा, दी आशना तो करते हैं मिदहत हुसैन। जब आप हजरात से मेरी गुजारिश है, आप जब आफ्ताब खिताबत का कलाम पढ़ना चाहें तो पहले उसके मानी और मतालिब को समाप्त फरमा लीजिए, उसके बाद जब आप पढ़ेंगे तो आप में जो कैफियत पैदा होगी वो कैफियत देखने वाले के अंदर ट्रांसफ़र होगी। अब एक मुखर्रिर है, ढीले तरीके से तकरीर करा तो किसी के भी ज़ुबान से ना सुभान अल्लाह निकलता ना अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुखर्रिर हो या नात खां हो, उसके अपने जज्बात, उसके एहसासात भी सामने वालों को मुतासिर करते हैं। तो आफ्ताब खिताबत ने फरमाया, दीन आशना तो करते हैं मिदहत हुसैन। आशना किसे कहते हैं? हम मफहूम तो समझ जाते हैं लेकिन लफ्जी माना समझने से खासिर है। उसकी वजह क्या है? उर्दू से हम नाबलद हो गए हैं। तो इस दीन से दी है, यानी जो दीनदार है, जिसके पास दीन है, और जो दीन आशना है, जिसको दीन की समझ है, जिसको दीन की समझ बूझ है, जो दीन को समझता है, दीन को पहचानता है, वही करता है मिदहत हुसैन। फिर आगे आपने फरमाया, महरूम दीन, जो दीन से महरूम है वो ना समझेगा अजमत हुसैन, इमाम हुसैन की जो अजमत है, जो दीन से महरूम है, जिसको दीन ही नहीं मालूम,
उन्हें इमाम हुसैन की अज़मत को क्या समझेगा? कुछ नहीं समझेगा। फिर आगे आपने फरमाया, शान हुसैन कोई घटाएगा किस तरह? अरे तुम्हारे हमारे अख्तियार की बात नहीं है और किसी के अख्तियार की बात नहीं है। शान हुसैन जो घटाने की बात करते हैं लोग, वो ऐसा नहीं था, वो वैसा था, ऐसा था, ये जो तावीलात देंगे इमाम हुसैन की शान को जो घटाने की बात करते हैं, कोई उनकी शान को घटा नहीं सकता। यानी एकदम क्लियर है बात कि शान हुसैन कोई घटाएगा किस तरह। एक सवाल है, अरे इमाम हुसैन की शान जो अल्लाह बयान कर रहे हैं, जो रसूलुल्लाह बयान कर रहे हैं, जो सहाबा बयान कर रहे हैं, उस शान को कोई किस तरह कैसा घटाएगा? फिर आप दूसरी तरफ आते हैं, शान घटाने वाले कौन रहते हैं? आम बात है, इमाम हुसैन की शान घटाने वाले यजीदी होते हैं। जो इमाम हुसैन के मुकाबिल आकर इमाम हुसैन की शान को, आपकी अजमत को घटाने की जो कोशिश की है, वो कौन थे? यजीदी थे। तो फिर यहाँ पे यजीदी किरदार की तरफ इशारा किया गया कि है आज भी दिलों पर हुकूमत हुसैन। जिस यजीद की हुकूमत की ताईद में जो यजीदी अगर इमाम हुसैन की शान को घटाना चाह रहे थे, उनके लिए ये जवाब है कि तुम लोग लाख कोशिश कर लिए मगर यजीद की हुकूमत 4.5 साल में चली गई, लेकिन आज 1440-44 साल हो गए हैं इस्लाम आकर, दीन आकर, फिर भी दिलों पे आज इमाम हुसैन की हुकूमत है। हर मोमिन, हर दीन आशना कहता है कि मेरा इमाम शाह, मेरा इमाम हुसैन है और मेरा बादशाह हुसैन है। ये कहते हैं मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है, मेरा बादशाह हुसैन है। मोहतरम, आफ्ताब खिताबत के जो अशआर होते हैं उसको समझने की कोशिश करिए, खासकर पढ़ने वाले लोगों से मैं कहता हूँ। बाज़ दफ़ा आप लोग उर्दू को इंग्लिश में लिख ले रहे तो उसमें क्या हो रहा, पढ़ने में फ़र्क हो रहा, वो फ़र्क नहीं आना चाहिए। क्योंकि मैंने एक चीज़ अब्बास पाशा से सीखी है, हमारे पीर मुर्शिद से, हजरत हम लोग ज़रा भी यूँ यूँ अलग बोलते छोड़ते थे। मैं एक बार जो है ए अराब बोलने का आराब बोल दिया था, मुझे याद भी आ रही, ए अराब जेर ज़बर पेश को कहते हैं, तो मैं बात आई थी कुछ जेर ज़बर पेश की, तो ए अराब कहने के बजाय मैं आराब कह दिया था। बड़ी जमात ने मुझसे मेरे को टोक दिए, बोले मियाँ आराब अरब की जमा है, आप एराब बोलिए। वो मैं फौरी बोला, हजरत आप अगर ऐसा हमारी इस्लाह फरमाएं तो हमको बुरा नहीं मानना चाहिए। मैं अपने लिए भी बोल लिया वो बात, साथ वालों के लिए भी बोल लिया कि हमको बुरा नहीं समझना चाहिए, इसलिए कि आप हमारे हैं, हम आपके हैं। यही करेक्शन अगर कोई बाहर वाला करा तो वो बात हमारे को खराब दिखती। तो आपको भी कोई बात का बुरा नहीं मानना चाहिए जब आफ्ताब खिताबत कुछ कहें तो, और उनकी इत्तेबा करते हुए मैं भी कुछ कह देता हूँ जो समझ में आता है। तो ये जमात के लोग हैं हमारे, तो हम अपनी जमात के अफराद की इस्लाह करने के ज़्यादा हकदार हैं। अगर आपसे कहीं बाहर कुछ गलती हो जाए तो लोग फिर हम यहाँ इतने साल से वहाँ थे, यहाँ थे, क्या करें, क्या सीखें, क्या पढ़े, इतना निकला तो इतना बोलते लोगों को मौका मिलता। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे कि मैं सही अंदाज में बोल सकूं, समझा सकूं। मौजू पे आते हैं, इमाम हुसैन की फजीलत पिछले 8-9 दिन से अल्हम्दुलिल्लाह बयान की जा रही है। हाजिरीन मोहतरम, इन दिनों कुछ स्टडी ज़्यादा नहीं हो सकी, अल्लाह की बारगाह में मैं अल्लाह से इस्तग़फ़ार तलब करता हूँ कि मुझे तो चाहिए था कि मैं ज़्यादा स्टडी करता, लेकिन अल्लाह मुझे तौफीक दे आने वाले दिन। हाज़िरीन मोहतरम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात मुबारक ऐसी ज़ात मुबारक है, आपका चेहरा देख कर गैर भी ये बात मानता था कि ये नूरानी चेहरे जो है, ये नूरानी चेहरे अगर उनके नबी के आमीन कहने पर, उनके नबी के बद्दुआ करने पर अगर ये नूरानी चेहरे आमीन कह दे
तो यकीन जानो, कौन कहते हैं ये? मुखालिफ वाले यहूदी कहते हैं, कहते हैं ये यकीन जानो, अगर ये दुआ करें कि आए अल्लाह, ये नूरानी चेहरे अगर दुआ करें आए अल्लाह इस पहाड़ को अपनी जगह से हटा दे, तो बेशक अल्लाह जल्ला शानहू इनकी दुआ कबूल करते हुए उस पहाड़ को अपनी जगह से हटा देगा। ये कौन मानते थे? ये यहूद भी मानते थे। तो वो चेहरे थे नूरानी चेहरे जिनके बारे में अल्लाह जल्ला शानहू ने कुरान शरीफ में फरमाया मुबाहले की आयत में, मुबाहले की आयत अल्लाह जल्ला शानहू फरमाया आए प्यारे, ये जो ईसाई आपके पास आए हैं, वो जो नजरान के ईसाई का ग्रोह 14 आदमी थे उसमें, उनका जो सैयद था, सैयद का माना अरबी में मास्टर पे आते हैं, जैसा हम लोग मास्टर लिखते ना, मास्टर सो एंड सो या मिस्टर कहें, तो सैयद का माना वो आता है अरब में, अरबी में। लेकिन हम जो सैयद कहते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पे, जो आल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजरत अली से बीबी फातिमतु ज़हरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से जो चली है वो सैयद है, उनको हम सैयद कहते हैं। एक सैयद वो भी है जिसको इंग्लिश में मास्टर या मिस्टर कहेंगे। तो वो जो 14 आदमियों का, 14 उलमा का जो ग्रुप, जो ग्रुप था, उनमें जो सैयद था, एक सैयद था और उसमें एक आखिद था, ये दोनों और 14 आदमी मिलकर हुजूर के पास आए, आकर कहने लगे, बहुत सारे सवाल करे ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक, दीन मसीह के मुतालिक। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको जवाब इनायत फरमाते रहे और वो ये समझ के आए कि ये अगर आखिरी नबी है तो हम इनसे ऐसे सवाल करेंगे, अगर ये जवाब देंगे तो ये आखिरी नबी है, वरना सिवाय नबियों के किसी और को ये सवाल के जवाब मालूम नहीं थे। बहरहाल जब सवाल करने वाले सवाल कर लिए तो आखिर में वो जो नियत लेके आए थे वो भड़ास निकल गई। वो भड़ास क्या निकली? वो ये सुनने आए थे कि ये आखिरी नबी हमारे नबी ईसा के मुतालिक क्या कहते हैं। जब पहले दिन हुजूर के पास हाजिर हुए मस्जिद नबवी में, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ इल्तिफात नहीं किया, हुजूर ने इल्तिफात उनकी तरफ नहीं किया। मगरिब हो गई, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा मैं, लेकिन नया बाप खुला है उसके सुनिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ इल्तिफात नहीं फरमाया, तवज्जो नहीं फरमाई, यहाँ तक कि मगरिब हो गई, वो लोग वापस हो गए। वापस हो के आपस में कहने लगे कि आज के दिन हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने की दिन भर कोशिश की है मगर मुलाकात नहीं हो सकी, अब क्या किया जाए। किसी ने मशवरा दिया कि उनके रफीक अबू बकर हैं, उनसे हम मिलते हैं, उनसे हम मिलते हैं। और जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये लोग मुलाकात कर कर अपना जो हाल गुजरा वो सुनाए, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया कि तुम लोग मौला अली के पास जाओ, अली से परमिशन लो, यानी अली से मशवरा करो। तो वो लोग हजरत अली करमल्लाहु वजहू के पास आए। हाजरीन मुहतरम, इस आयत को जो मैंने अपने इब्तिदा में पढ़ा वहाँ पर विलायत का जिक्र था, वो विलायत का जो जिक्र आया है, विलायत की इफ्तिता इब्तिदा हजरत अली से हुई और उसकी इंतहा इमाम महदी पर हुई, और नबुवत व रिसालत शुरू हुई हजरत आदम से और उसका इख्तिताम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ। तो नबुवत और खिलाफत के बाद में आता है मुकामे खिलाफत, मुकामे खिलाफत शुरू हुआ हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर और वो दौर ख़त्म हो गया हजरत इमाम हसन पर। तो ये जो मौला अली करम अल्लाह वजहू हैं, इनसे जब आकर वो लोगों ने अर्ज़ किया तो वो फरमाने लगे, तुम लोग जो लिबास ज़ेब तन करके मिलने गए थे ना, उस वजह से हुजूर ने तुम्हारी तरफ इल्तिफात नहीं किया, तुम लोग जाओ ये लिबास बदलो फिर हुजूर के पास आओ। जब लिबास बदल कर हुजूर के पास आए तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ तवज्जो की। ये बात से
वो बात मालूम होती है। वो कौन सी बात? हजरत अली करमल्लाहु वजहू को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन भेजा था। जब हज्जतुल विदा का मौका आया तो हज के मौके पर हजरत मौला अली करमल्लाहु वजहू यमन से कुछ कुर्बान के जानवर भी भेजे थे हुजूर के पास मक्के मुकर्रमा कुर्बानी के लिए। मौला अली अपने साथियों के साथ जब मिलने के लिए मक्का आ रहे थे तो अपने साथियों को देखा कि वो लोग जो लिबास में थे, मौला अली फरमाए कि नहीं नहीं ये लिबास बेहतर है, तुम लिबास दूसरा पहनो। वो हजरात दूसरा लिबास पहने। फिर मौला अली उनसे कहने लगे नहीं ये भी कुछ ठीक नहीं लग रहा, लिबास अपना बदलो। ऐसे ही कुछ एक दो बार हुआ तो उनके जो साथ वाले थे उनको वो बात पसंद नहीं आई। जब वो बात पसंद नहीं आई मक्का आ गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई या मुखाम गदीर खुम में मुलाकात हुई, वहाँ पर ये लोगों ने चुपके से हुजूर से अर्ज़ किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ ऐसा ऐसा हुआ, हमको गवारा नहीं हुआ। ये कहना ही था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर बनाया गया या एक ऊँचे मुकाम पर हुजूर जलवा अफरोज़ होकर फरमाने लगे हाजरीन से। उस टाइम तकरीबन कम व बेश 1,24,000 सहाबा का मजमुआ था, क्योंकि वो जो हज्जतुल विदा का मौका था, सहाबा कहते हैं कि अक्सर गजवे के मौके पर रिकॉर्ड बनाए जाते थे कौन कौन आ रहे हैं जिहाद में शरीक होने के लिए, लेकिन ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज्जतुल विदा होने की वजह से या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो हज फरमा रहे थे इसमें कोई रिकॉर्ड नहीं बनाया गया, यानी हर कोई आना चाहता था और जितने हो सके सारे के सारे आ गए तो सब मौजूद थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली करमल्लाहु वजहू का दस्ते मुबारक यानी दस्त पकड़ कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुबारक दस्त में लिए और उठा कर कहने लगे क्या है लोगो, क्या तुम इकरार करते हो कि मैं तुम्हारा वली हूँ? यहाँ पर वली का जो लफ्ज़ है ना, वली का लफ्ज़ जब अल्लाह के साथ लगता है तो उसका माना जो आता है, फिर ये वली का लफ्ज़ जब नबी से लगता है तो उसका माना अलग होता है, जब यही वली का माना आम मुसलमानों के साथ जोड़ा जाता है तो उसका माना अलग हो जाता है। जैसे रब्बुल आलमीन, रब का जो लफ्ज़ है ना आलमीन के साथ जब जोड़ा जाता है तो सारे आलमों का पालने वाला निगरानी करने वाला रब्बुल आलमीन, तो ये अल्लाह की तरफ जाता है क्योंकि अल्लाह के सिवा कोई है नहीं। यही रब का लफ्ज़ जब घर में काम करने वाली खादिमा या खादिम के लिए बोला जाता है रब्बतुल बैत, घर की निगरानी करने वाले, घर की देखभाल करने वाले के माने में आता है। यही रब का लफ्ज़ जब अल्लाह के साथ लग गया तो वो रब्बुल आलमीन हो गया, और रब्बतुल बैत बोल के जब किसी खादिम या खादिमा से लग गया तो घर की निगरानी करने वाले। तो अरबी में बाज़ अल्फाज ऐसे हैं जो कॉन्टेक्स्ट के लिहाज से उसके मीनिंग चेंज हो जाते हैं। तो हुजूर, अब जैसा मैं बोला हुजूर पूछे कि क्या मैं तुम लोगों का वली नहीं हूँ, बोलते किसी के जहन में ख्याल आ रहा कि हुजूर तो अफजलुल अंबिया है, खातिमुल मुरसलीन है, फिर ये वली का लफ्ज़ कैसा, तो ये माना अलग अलग होते हैं। हुजूर ने पूछा अलस्तु औला बिकुम मिन अनफुसिकुम, हुजूर पूछने लगे क्या मैं तुम्हारी जानों से खरीद तर नहीं हूँ, और एक जगह आया कि क्या मैं तुम्हारे नज़दीक वली नहीं हूँ या तुम मुझे वली नहीं मानते। सहाबा ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह भला अल्लाह के रसूल हम इकरार करते हैं कि आप हमारी जानों से भी करीब हैं। इसका रेफरेंस कुरान से मिलता है, कुरान में अल्लाह जल्ला शानहू फरमाते हैं अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, अन्नबी ये जो नबी मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, ये नबी मोमिनीन की जान से करीब है। औला का माना अखरब बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम आता है, तो जो मोमिन है वो अपने नबी को अपनी जान से खरीब समझता है, और मालूम हुआ जो अपने नबी को जान से ज्यादा खरीब समझता है वो मोमिन। तो सहाबा ने एक दम कहा, एक सिरे से कहा या रसूल अल्लाह हाँ आप
हमारे नज़दीक अपनी जानों से खरीदे। कि हुज़ूर ने फरमाया कि मन कुंतु मौलाहू फहाज़ा अलीयुन मौलाहू, मैं उसका वली हूँ जो ये अली को अपना वली मानता है। ये बात सारी के सारे सहाबा में मशहूर हो गई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली करमल्लाहु वजहू को उम्मते मुस्लिमा के लिए वली करार दिया है। इसलिए जब मौला अली करमल्लाहु वजहू की विलायत का इकरार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया, ये बात जब फैल गई तो एक शख्स आके कहने लगा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने कहा अल्लाह एक है, हमने अल्लाह को एक माना, सब माबूदों को छोड़कर हमने अल्लाह को एक मान लिया। आपने कहा आप उसके रसूल हैं, नबी हैं, पैगंबर हैं, हमने आपको अपना पैगंबर माना है। आपने कहा 5 वक्त की नमाज फ़र्ज है, हम 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं। आपने कहा रोज़े, आपने कहा ज़कात वगैरह वगैरह। या रसूलल्लाह, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने अपने चचाजाद भाई के मुतालिक ये कहा है कि मन कुंतु मौलाहू फहाज़ा अलीयुन मौलाहू। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो आपने कहा है ये आप अपनी तरफ से कहे हैं या अल्लाह ने कहा है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं बताया हूँ, ये बात अल्लाह ने मुझसे कही है कि मैं तुम्हें बताऊँ। ये बात अल्लाह जल्ला शानहू ने फरमाया है, इसलिए मैंने तुमसे कहा। ये सुनने के बाद वो शख्स वहीं पर दुआ करता है, आए अल्लाह ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, अगर ये तेरी कही हुई बात है और अगर ये सच कह रहे हैं तो या अल्लाह मुझे अपने मुकाम पर पहुंचने से पहले मुझे हलाक कर दो। बात समझ रहे हैं? वो कह रहा है, वो दुआ कर रहा है, या अल्लाह ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचाजाद भाई अली के मुतालिक जो कहे हैं, मन कुंतु मौला फा अलीयुन मौला या हाजा अलीयुन मौला, ये जो अल्फाज इन्होंने जो कहा है, अगर ये तेरे कहे हुए हैं तो या अल्लाह मैं अपने मुकाम पर पहुंचने से पहले मेरे को हलाक कर दे। क्या समझ में आया? जवाब दीजिए जमात अपनी, क्या समझ में आया? उसके दिल नहीं माना, उसका दिल उसके दिल में बग़्ज़े अली था, वो मौला अली की इस फजीलत को उसने तस्लीम नहीं किया, उसके दिल ने उस बात को नहीं माना, तो ये कहने लगा। क्या कहने लगा? वो भी किसके सामने कह रहा है, किसके सामने कह रहा है? अरे जब उनका रुख करके दुआ की जाती है तो अल्लाह कबूल करता है, चाहे वो दुआ की जाए या बददुआ की जाए, अल्लाह सुनने वाला। अल्लाह को क्या पड़ी किसी को अजाब देने से या किसी को तकलीफ देने से, किसी को मारने से अल्लाह को क्या पड़ी? अल्लाह को कुछ हाजत नहीं है, अल्लाह के लिए कोई माना नहीं रखता। अब वो दुआ करे या बददुआ करे, अल्लाह को सुनना है, क्योंकि उसका रुख नबी की तरफ था और ये अल्फाज उसकी जुबान से अदा हो गए। तो रावी हदीस कहते हैं वो अपने मुखाम से सवारी के पास पहुंचने से पहले अल्लाह ताला ने आसमान से पत्थर बरसाए और वो पत्थर उसके सिर से होते हुए उसके नीचे से निकल गए, पत्थर उसके सर में दाखिल होके उसके नीचे से वो पत्थर निकल गए जो अल्लाह ने बरसाए थे और वो वहीं पे ढेर हो गया। ये होना ही था।
अब मेरी समझ ये काम करे, मेरा अपना एक तसव्वुर हर एक का होता है, मेरा अपना तसव्वुर ये काम किया कि शायद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक शख्स इस तरह से अल्लाह के अजाब में गिरफ्तार हो गया, मुब्तला हो गया। आने वाला ज़माना हो सकता एक सवाल उठाए कि नबी के पास गया था और रहमतुल्लिल आलमीन के पास गया था और उसको अल्लाह के अजाब ने आ लिया, ये नबी की रहमतुल्लिल आलमीन कैसी होगी? आने वाला ज़माना हो सकता सवाल करे। फौरी अल्लाह जल्ला शानहू ने जिब्रील अमीन को भेजा, आयात देकर सूरह अल मआरिज की आयतें देकर, जिसमें अल्लाह ताला ये हुजूर को बता रहे हैं, सअला साइलुन, ऐ प्यारे एक सवाल करने वाले ने सवाल किया था और उसका सवाल रद्द नहीं हुआ और उसने अपने ऊपर अजाब का सवाल किया था और वो जो अजाब पहुंचा है वो काफिरों के लिए छुटकारा वो अजाब से नहीं था। तो मालूम क्या हुआ, मौला अली की विलायत का कुफ्र जो करता है, यानी जो मौला अली की विलायत को नहीं मानता है, अल्लाह उस पर अजाब नाज़िल करता है। ये है वो ज़ाते गिरामी। इसीलिए अली इमाम मनस्तो मनम गुलामे अली, अली इमाम मनस्तो मनम गुलामे अली, हजार जाने गिरामी फिदाए बनामे अली। ये मौला अली के चाहने वालों का इकरार है। हाजिरीन मोहतरम, मैं बता ये रहा था, मौला अली ने उनसे कहा कि अब तुम ये जो लिबास पहन के गए ना, अब इसमें नहीं जाओ, अपना लिबास तब्दील करो। लिबास तब्दील करके आ गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतफात फरमाए, सवाल हुए, जवाब हुए, बहुत कुछ हो गया, लेकिन इनके दिलों में जो था वो अब निकल आया। वो पूछने लगे, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमारे नबी जो ईसा हैं उनके मुतालिक आपका फरमाना क्या है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईसा अल्लाह के नबी हैं, ईसा कलीमतुल्लाह हैं, ईसा रूहुल्लाह हैं। जब फरमाए तो वो लोगों को बात हजम नहीं हुई, वो लोग बोलने लगे, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ये जो कह रहे हैं कैसी बात कह रहे हैं? ईसा तो वो है जिनके बाप नहीं है, ऐसा कोई है क्या, मिसाल दो आप? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे कहे कि कलाम है। अब बाज़ लोग ये सोचते हैं कि फौरी तौर पर हुजूर ने जवाब क्यों नहीं दिया। हुजूर जवाब दे सकते थे, लेकिन अल्लाह जल्ला शानहू का ये अल्लाह की ये सुन्नत है, अहे प्यारे जब तू कहेगा तो मानने में थोड़ा यूं यूं होंगे, लेकिन जब मैं कहूँगा, मेरे कहने पे जब तू कहेगा प्यारे, तो ये बात 100% हो जाएगी और ये बात 100% से बढ़ जाएगी। अगर नहीं मानेगा तो फिर वो हलाक हो जाएगा, जो माना वो ठीक, नहीं माना तो फिर वो हलाक हो जाएगा। इसलिए एक मौके पर अल्लाह जल्ला शानहू फरमाते हैं, ऐ प्यारे ये कैसे काफिर है, ये कैसे मुनकिर है मेरे, अदब तेरा करते हैं मगर मुझे नहीं मानते। भेजा किसने है? अल्लाह ने नबी को भेजा, नबी को मानते हैं मगर खुदा को नहीं मानते, ये कैसे हैं? अल्लाह ताला पूछते हैं। हाजिरीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने वही फरमाई, इन्ना मसलु ईसा इंदल्लाही का मसलि आदम। ऐ प्यारे आप कह दीजिए इन लोगों से, ईसा की मिसाल अल्लाह के नज़दीक ऐसी है जैसे मिसाल हजरत आदम की है। अल्लाह ताला ने बनाने के बाद जब कुन कहा तो फयकुन हो गया, अल्लाह ने फरमाया हो जा तो हो गया। तो फिर हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह के नज़दीक ईसा की मिसाल तो हजरत आदम जैसी है। अरे ऐ ईसाइयों, तुम ये पूछते हैं कि ईसा का बाप कौन है, ईसा बगैर बाप के पैदा हुए, तो अल्लाह के नज़दीक आदम तो ऐसे हैं
जिनका बाप भी नहीं है, जिनकी माँ भी नहीं, फिर भी हजरत ईसा की माँ है, लेकिन आदम वो है जिनके बाप भी नहीं है, जिनकी माँ भी नहीं है। यानी ईसाइयों अब बोलो, तुम जो ईसा को जो माँ से तवल्लुद हुए हैं उनके बाप नहीं होने को तुम खुदा का बेटा मानते हो, तो फिर आदम वो है जिनका बाप है ना माँ। फिर इसके बाद में अल्लाह ताला फरमाने लगे, आए प्यारे तेरे जरिए इनको इल्म दे दिया गया, इनको जो हकीकत थी वो बता दी गई, और आए प्यारे ये जो शक करने वाले हैं उनमें से ना हो जाते। यानी सुनने वालों के लिए था कि आए प्यारे जो बात सच्ची थी वो अल्लाह की तरफ से आ गई और आपने ईसाइयों को पहुंचा दिया, अब इसमें कोई शक नहीं। कोई शक है हजरत आदम की जात में? नहीं। इसके बाद भी वो ईसाई हुज्जत करने लगे, हट धर्मी करने लगे, अपनी बात पर अकड़े रहे, तो अल्लाह जल्ला शानहू ने हुजूर से फरमाया, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मेरे प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दो, खुल, यहाँ पर खुल का लफ्ज आया है, अगर अल्लाह फरमाता है तो बेशक अल्लाह का फरमान है, लेकिन आए प्यारे जब तू मेरी बात को कहेगा तो बात फिर दोबारा हो जाएगी। आए प्यारे इनसे कह दे, तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम, आए प्यारे इनसे कह दो कि तुम, हम बुलाते हैं, तआलौ हम बुलाते हैं, अबनाअना अपने बच्चों को, और तुम बुलाओ अपने बच्चों को, हम बुलाते हैं अपनी औरतों को और तुम बुलाओ अपनी औरतों को, और हम अपने आप को लाते हैं, तुम अपने आप को लेके आओ, सुम्मा नबतहिल, फिर हम अल्लाह के पास मुबाहला कर दे। मुबाहला क्या है? मुबाहला हक और बातिल की पहचान की अल्लाह के पास दुआ करना, यह है मुबाहला। दो फरीक हैं, एक हक पर है एक नाहक है, लेकिन जो नाहक है वो दावा कर रहा कि मैं भी हक पे हूँ, तो अब जो हक पे है उसकी पहचान कैसा होगी? तो वो दुआ की जाएगी, आए अल्लाह जो हक पर हैं उनकी हिफाजत फरमा, जो नाहक है उनको बर्बाद कर दे। तो ये पहचान मांगने के लिए मुबाहला किया जाता है। तो अब सुम्मा नबतहिल, फिर हम ऐसा करते हैं अल्लाह के पास मुबाहला करते हैं, और क्या करते हैं? फर नजअल्लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, कि हम जो झूठे हैं उन पर अल्लाह की लानत की बद्दुआ करेंगे। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन नसरानियों को सुना दिया, वो लोग सुनकर चले गए, जवाब नहीं दिए, बोले हम आपस में मशवरा करके कल आते हैं। तो वो जो सैयद था ना, और उन्होंने का एक आखिर था, जो बड़ी उम्र का बड़े तजुर्बेकार शख्स जो था, वो इन लोगों से कहने लगा कि देखो ये नबी आखिरी ज़मा है, ये आखिरी नबी यही हैं, इनसे मुबाहले की कोशिश न करो। जिस किसी को भी, जो कोई भी नबी ने बद्दुआ दी है वो कौम हुए ज़मीन पर बाकी नहीं रही। और अनखरीब तुमने देखा ना, जब नबी की बद्दुआ लगी तो बंदर हो गए और खिंजीर हो गए, तुमने देखा है। ईसाइयों से वो कहने लगा, तुमने देखा है पिछले ज़माने में, यानी अनखरीब कोई ज़्यादा ज़माना नहीं गुजरा, तुमने हाल ही में देखा, पिछले दौर में देखा कि नबी जब बद्दुआ किए तो खिंजीर और बंदर बन गए थे। ये नबी की बद्दुआ थी। हाजरी ने मोहतरम, दूसरा दिन आ गया, जब दूसरा दिन आया, वक्त आ गया, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ दी, अयना अली इब्ने अबी तालिब, अली इब्ने अबी तालिब कहाँ है? वो हाजिर हो गए। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि फातिमा कहाँ है? बीबी फातिमा भी हाजिर खिदमत हो गई हुजूर के पास। फिर हुजूर ने हसनैन करीमैन को आवाज़ दी, वो भी आ गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब जब ये जमा हो गए, जब ये जमा हुए तो पाँच थे ना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, हज़रत अली करमल्लाहु वजहु, बीबी फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा, और हसनैन करीमैन, ये पाँच थे।
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर को ये पांच नफूस खुदसिया के ऊपर ठाक ली, उड़ा ली, ये चादर का साया कर लिया आपने, चादर का साया कर लिया। ये कौन सी चादर थी? ये चादर रहमतुल्लिल आलमीन की चादर थी, जिसके साये में अल्लाह के रसूल ने ये नफूस खुदसिया को जमा कर लिया। जमा करके फरमाया, अल्लाहुम्मा हाउलाई अहलु बैती, ऐ अल्लाह ये मेरी अहले बैत, ऐ अल्लाह ये मेरी अहले बैत है। उसके बाद में अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ऐ अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, ऐ अल्लाह आप भी इनसे मोहब्बत फरमाइए। बात समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूँ, समझते जाइए। लुत्फा था अल्लाह ताला, कोई बात अपनी कहना चाहता है तो अपने प्यारे से भी कहता है, प्यारे जो बात मेरी है तू कह दे तो वो बात तेरी भी होगी मेरी भी होगी। अब अल्लाह के रसूल दुआ फरमा रहे हैं, ऐ अल्लाह मैं अपनी अहले बैत से मोहब्बत करता हूँ, ऐ अल्लाह आप भी मोहब्बत करिए। तो क्या इससे पहले अल्लाह मोहब्बत नहीं करता? अरे अल्लाह मोहब्बत करता, इसलिए अल्लाह ने ये हसनैन करीमैन के नाम को अपने पास पर्दे में छुपा के रखा था, किसी पर जाहिर नहीं किया। वो चाहता था कि जब ये हसनैन करीमैन की विलादत हो तो वो नाम निकाल के हुजूर को दे और कहे कि ये नाम मैंने अपने पर्दे में रखा था। ऐ प्यारे, ये पर्दे में पोशीदा जो नाम है, ये नाम मैं अपने नाम अपने पर्दे में जो पोशीदा नाम है ये मैं तेरे नवासों को दे रहा हूँ, इसलिए कि मैं ये नवासों से मोहब्बत करता हूँ। लेकिन जब अल्लाह ने जब ये फरमा के नाम दे दिया तो मालूम हुआ कि अल्लाह कितनी मोहब्बत रखता है हसनैन करीम। अब हुजूर फरमा रहे हैं, या अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, ऐ अल्लाह आप भी मोहब्बत करें। तो ये किसको बताने के लिए है? जो हसनैन करीमैन से मोहब्बत करते हैं उनको बताने के लिए कि अल्लाह के रसूल फिर फरमाते हैं, ऐ अल्लाह जो ये हसनैन करीमैन से मोहब्बत रखे, ऐ अल्लाह आप भी उनसे मोहब्बत रखिए। ये बात थी बताने। हाजरीन मोहतरम, एक बात जहन में रखिए, अहले बैत अतहार जैसे ही नाम आता है और जैसे ही ये बात का इजहार होता है कि ये हदीस में या खुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल खुरबा, ये जो आयत है पिछले जलसों में इसकी तफसीर और तशरीह बताई गई, तो इन आयतों में मौला अली का नाम आता है, बीबी फातिमा का नाम आता है, हसनैन करीमैन का नाम आता है। तो यही अहले बैत है, ये अकीदा शिया लोगों का है, ये अकीदा रावसियों का है, ये अकीदा सुन्नियों का भी है, लेकिन अहले बैत में और भी शामिल हैं। अहले बैत में उम्महातुल मोमिनीन भी शामिल हैं और अहले बैत की तशवी यानी अहले बैत कौन है जो समझाया गया है, अहले बैत वो हैं जिन पर सदखा और ज़कात देना हराम है, जिनको सदखा और ज़कात नहीं पहुंचती वो अहले बैत है। और बहरुल्लूम हज़रत मौलाना अब्दुल खदीर सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह सनदी, जो मेरी सनद है, हज़रत बहरुल्लूम सरकार ने तफसीर में फरमाया है सारे सहाबा अहले बैत में शामिल हैं। यही नहीं, बहरुल्लूम ने यह भी फरमाया कि सारी उम्मत अहले बैत में शामिल है। इसकी भी दलील है, वो बहरुल्लूम की तफसीर में है, बात यहाँ पे तवील हो जाएगी। आप इतनी बात जहन में बिठाइए, अहले बैत में बेशक मौला अली हैं, बीबी फातिमा ज़हरा हैं, हसनैन करीमैन हैं और उम्महातुल मोमिनीन हैं और सहाबा भी हैं और सारी उम्मत अहले बैत में शुमार है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आपने दो नबियों का रेफरेंस लिया और कुरान की आयत से बहरुल्लूम ने लिखा है ये बात।
ठीक है। अब आते हैं उसी बात की तरफ। हुजूर ने जब ये दुआ फरमाई कि ऐ अल्लाह जो इनसे मोहब्बत रखे, आप भी उनसे मोहब्बत रखिए, इसके बाद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहले बैत से फरमाया कि जब मैं बददुआ करूँ तो तुम आमीन कहना। ये कहने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब निकले तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बीबी फातिमतु जहरा ने हुजूर का दामन पकड़े हुए थे, और बीबी फातिमतु जहरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा का दामन मौला अली पकड़े हुए थे, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हाथ में इमाम हुसैन को थामे हुए थे, दूसरे हाथ से इमाम हसन को थामे हुए थे। एक रिवायत में आता है कि हुजूर ने हज़रत इमाम हसन का हाथ थामा हुआ था और इमाम हुसैन को अपने बाजू में उठा लिया था। एक बात, ये बात वाज़े है कि जब इमाम हुसैन को हुजूर ने उठा लिया तो देखने वाली आँखों ने उस मंजर को देखकर ये समझ लिया कि दीन की सदाकत के लिए जब ये पांच नुफूसे खुदसिया जा रहे हैं जिनमें से इमाम हुसैन को हुजूर ने इंतखाब करके उठा लिया, तो एक वक्त वो आएगा दीन को बचाने के लिए आज अल्लाह के रसूल ने हुसैन को मुंतखब किया, इसलिए इमाम हुसैन को हुजूर ने उठा लिया था, हुजूर ने इंतखाब किया था इमाम हुसैन का। तो देखने वाली आंखों ने समझ लिया कि हुजूर ने जब इंतखाब किया है तो आज दीन की सदाकत के लिए जा रहे हैं, कल करबला में दीन बचाने के लिए इमाम हुसैन रहे। आप जैसे इशारा करेंगे मैं रुक जाऊंगा। मैं इशारा करते नहीं। सुभान अल्लाह। इशारे का मुंतजिर हूं। इशारा नहीं करता। आफताबे खिताबत जिंदाबाद। आफताबे खिताबत जिंदाबाद। जी पहले सुन्नत जिंदाबाद। फिर ये बात पूरी करके बात पूरी कर देता हूँ। जब ये नुफूसे खुदसिया निकले तो वो जो ईसाई आए थे, वो जो ईसाइयों का गुरु मुंतजिर था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का, तो वो गुरुह दूर से देखा, देखकर कहने लगे आए अब्द मसीह, आए ईसा को अपना रब मानने वालों सुनो, आए ईसाइयों सुनो, कौन कह रहा है? वो सैयद कह रहा है। क्या कह रहा है? वो कह रहा है, वो जो उनका हेड ऑफ द डिलीगेशन था, वो कह रहा है कि मैं वो जो रोशन चेहरे देख रहा हूँ और मुझे ये बात साफ जाहिर है, ये रोशन चेहरे अपने नबी की बददुआ करने पर अगर ये रोशन चेहरे आमीन कह देंगे तो खुदा की कसम है, अगर ये दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह इस पहाड़ को हटा दे तो अल्लाह इनकी दुआ सुनकर उस पहाड़ को अपनी जगह से हटा देगा। ऐ लोगों तुम बाज आ जाओ। और उसने ये भी कहा अगर तुम ये नबी से मुबाहला करते हैं और अगर वो नबी बददुआ करेंगे तो तुम पर अजाब ऐसा आएगा कि सुबह क़यामत तक कोई ईसा का नाम लेने वाला बाकी नहीं रहेगा। ये कहना ही था, वो अल्लाह के रसूल के सामने रुजू हो गए, कहने लगे या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे बेवकूफ़ लोगों ने आपसे मुबाहले की बात कर ली थी, ऐ अल्लाह के नबी, या मोहम्मद का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे वो, अगर नबी मानते तो मुसलमान हो जाते थे, बात समझाने के लिए कह रहा हूँ। वो कहने लगे या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपसे मुबाहला नहीं करेंगे। तो अल्लाह के रसूल ने उन्हें दीन की दावत दी। दीन की दावत तो अल्लाह के रसूल पहले दे चुके थे, जब वो ये दीन की दावत पढ़े जिसमें हुजूर ने जिक्र किया था कि मैं उस खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो इब्राहिम का रब है, जो इस्माइल का रब है, जो इसहाक का रब है, जो याकूब का रब है, ये कहने के साथ हुजूर ने उनको लेटर लिखा था। तो वो लोगों का दिमाग तो वो बात को कबूलने वाला नहीं था, क्योंकि वो लोग ईसा को अपना खुदा मानते थे, तो वो लोग ये बात को
करने के लिए हुजूर के पास आए थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज गुजार हुए, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपसे आजिज हैं, हम आपसे मुबाहला नहीं कर सकते, हमारे बेवकूफ़ लोगों ने आपसे ऐसी बातें करनी थी जो हुजूर ने फरमाया, आओ फिर मैं तुम्हें दीन की दावत देता। तो लोग कहने लगे, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपका दीन तो कबूल नहीं कर सकते। उसके बाद उन्होंने कहा कि हाँ, हम जिजिया दे सकते हैं। ये कहकर जब वो लोग चले गए, तो हुजूर ने अपने पास मौजूद सहाबा से फरमाया, मैं देख रहा था कि अल्लाह का अजाब आसमान पर मुंतजिर था अगर मैं बद्दुआ करता और ये आमीन कहते, तो खुदा का अजाब उन पर नाजिल होता और वो ऐसे बर्बाद हो जाते अगर वो लौट कर घर जाते, तो वो अपने घरों में ना अपने अहलो आयाल को पाते, ना अपना माल पाते। तो अंदाजा लगाइए, वो जो अजाब नाजिल होने वाला था, उसका असर कहां तक होने वाला था। वो तो यहां मौजूद थे मदीने में, अजाब मदीने पे नाजिल होगा, मदीने में उन लोगों पर अजाब नाजिल होगा, लेकिन उसका असर अपने अहलो आयाल में भी पाएंगे, उसका नुकसान अपने अहलो आयाल में भी पाएंगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मेरी आंखें देख रही थी कि वो अजाब आसमान पर मुंतजिर था। हाजिरीन मुहतरम, ये वो नुफूस खुदसिया हैं जिनके चेहरों को देखकर दुश्मन भी पहचानता था, लेकिन बदबख्त वो यजीदी थे जो अल्लाह के रसूल के नवासे को पहचानते हुए भी वो नहीं पहचान सके। इसीलिए सारी उम्मत ने उन पर लानत भेजी कि अल्लाह के नबी के रसूलुल्लाह के नवासों को पहचानते थे, मानते थे, जानते थे, उसके बावजूद भी वो लोगों ने जैसा अदब करना था, जैसा एहतराम करना था, जिस तरीके से उनको मानना था वो नहीं माने, और वो लोगों ने अपना ठिकाना जहन्नम में बना लिया। आखिरी बात कह के अपनी बात को पूरी कर लेता हूँ। हाजिरीन मोहतरम, ये जो बनू उमैया के शरीफ लौंडों का, बनू उमैया के जो बच्चों का जिक्र आया है, इसके मुताल्लिक हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं, मैं वो लोगों को अच्छे से जानता हूँ, पहचानता हूँ, यहाँ तक के उनके बाप के नामों से भी मैं पहचानता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा ये फरमाते थे, और हज़रत अबू हुरैरा ये दुआ करते थे कि ऐ अल्लाह, मेरी उम्र को 60 हिजरी तक न पहुँचा, और आप ये दुआ करते थे कि ऐ अल्लाह, वो जो ओबाश लड़कों की हुकूमत आने वाली है, वो दौर से पहले मुझे उठा दे। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतकाल 59 हिजरी में हुआ, और ये जो बातें थी आप अपने मुकाम पर बैठ कर नहीं किया करते थे, बल्कि जिक्र आया है कि मदीने की गलियों में कहते थे आप, और आप रोते हुए कहते थे, आप रोते थे, और आप जब ये बयान करते थे तो लोग पूछते थे कि वो कौन है, तो आप कहते थे कि वो बनू उमैया के लड़के होंगे, वो बनू उमैया के शरीर लौंडे होंगे जो उछल कूद करते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिंबर रसूल पर दिखाया गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा तो आपको तशवीश हुई कि ऐ अल्लाह, ये क्या मंजर मैं देख रहा हूँ, मेरे मिंबर पर बनू उमैया के शरीर लौंडे बंदरों की तरह उछल कूद कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने तसल्ली देते हुए कुरान की आयतें अता की। ये बात किसने बताई? ये बात हज़रत इमाम हसन ने बताई उम्मत। एक शख्स कहने लगा इमाम हसन से, आए इमाम हसन रज़ी अल्लाहु अन्हु, आपने जो अमीन मुआविया से बैत कर ली है, इसके ज़रिए सारे मुसलमान उस्वा हो गए। वो ये बात कहने लगा, इमाम हसन ने फरमाया, ए शख्स क्या कह रहा है तू, मुझे ऐसा ना कहे, ये बात क्या है मालूम तेरे को, मैंने सुलह क्यों की है, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने ख्वाब में देखा था कि बनू उमैया के लड़के, ओबाश लड़के, शरीर लौंडों की भी रिवायत में जो अल्फाज आए उसका तर्जुमा शरीर लौंडों से लिया गया, तो अल्लाह के रसूल को दिखाया गया, अल्लाह के रसूल को तशवीश हुई,
तो अल्लाह ताला ने कुरान की आयत दी लैलतुल खद्र खैरुम मिन अल्फ शहर। उसके बाद इमाम हसन ने फरमाया और अल्लाह